महामुंबईला जागतिक आर्थिक केंद्र बनवण्यासाठी नीती आयोगानं दिलेला अहवाल आर्थिक विकासासह संतुलित पर्यावरणाच्या विकासावरही भर आहे अशी प्रतिक्रिया ब्रह्मा रिसर्च फाउंडेशनचे संस्थापक डॉक्टर विजय पागे यांनी दूरदर्शनशी बोलताना दिली आहे नीती आयोगानं हा अहवाल राज्य सरकारला सादर केला या अहवालात मुंबई महानगरासह पालघर रायगड ठाणे या जिल्ह्यांच्या विकासाचं उद्दिष्ट डोळ्यासमोर ठेवण्यात ठेवलं आहे आर्थिक विकास के समवेत संतुलित पर्यावरण विकास इस पर भी हाथ ध्यान दिया जाना चाहिए ये उन्होंने प्रस्ताव में रखा है जो बहुत अच्छी बात है क्योंकि हमने देखा है कि जहां बड़े शहरों के आसपास की छोटी शहरें वहां की सिविल कैम्युनिटीज अच्छी डेवलप होती है तो शहर का विकास होता है आज उन्होंने प्रस्तावित किया है कि ये पांच साल में तीस लाख से अधिक रोजगार शहर में उपलब्ध होंगे जब इतने बड़े पैमाने पे लोग यहाँ आने वाले हैं और गतिविधियां चलने वाली है उनके रहने के लिए आसपास के सब शहरों का विकास होना बहुत जरूरी है और पर्यावरण संतुलन बहुत काम की चीज है मैं समझता हूं इन मुद्दों पर शासन ने सात साल पांच साल में काम किया ये शहर यह सब विकास के जो आज उद्दिष्य उन्होंने रखा है दुगना होने का वो अवश्य साधन होगा